तो हाय दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। देखिए मेरे पास एक DTH आया है रिपेयर करने के लिए। इसमें क्या प्रॉब्लम है देख लेते हैं। देखिए सिर्फ शून्य आ रहा है, जीरो से बताता है, उसके बाद कुछ नहीं आ रहा। देखिए जीरो आ रहा है। इसको कैसे हम सोल्यूशन करेंगे तो मेरी वीडियो पे बने रहिए। वीडियो लास्ट तक देखिए, तभी समझ में आएगा कि इसको कैसे हम सही करेंगे। तो देखिए इसमें ज़्यादा कुछ खराबी नहीं है। इसमें ये जो पावर सप्लाई किट है ना, ये जो देख रहे हैं पावर सप्लाई किट, इसमें प्रॉब्लम है। इसका वोल्टेज जो है बैठ गया है, इसलिए ये कार्ड चल नहीं पा रहा है। ये कार्ड जो वीडियो कार्ड है ये चल नहीं पा रहा है। तो बाकी यही प्रॉब्लम है। देखिए कभी आता ऑन होता है, कभी नहीं होता है। ऑन ये हो गया, थोड़ा देर के बाद देखिए करेंगे तो फिर ऑन नहीं होगा। तो देख लीजिए ये ऑन होता है, फिर दोबारा कुछ देर के बाद ऑन नहीं हो पा रहा है। तो फिर से देखते हैं बंद करके चालू करके। देखिए नहीं हो पा रहा है। इसको मैं कैसे सोल्यूशन करूंगा वो आपको हम बता रहा हूँ। तो देखिए तो वीडियो पे बने रहिए। देखिए ये मैं पावर सप्लाई किट नया लेके आया हूँ, मैं इसको इसमें लगाऊंगा। देख लीजिए इसको मैं दिखाता हूँ अनबॉक्स करके। देखिए पावर सप्लाई किट है, ये आपको बाजार में मिल जाएगा। देख लीजिए काफ़ी सॉलिड है दोस्तों। मैं लगा के दिखाऊंगा। इससे ये सोल्यूशन, ये जो सोल्यूशन है ये सही हो जाएगा। देखिए भाग जाता है तभी आता है, ये सोल्यूशन है। तो देखिए मैं इसको निकाल रहा हूँ, निकाल के मैं दूसरा लगाऊंगा। तो देखिए निकाल दिया। देखिए ये वाला को लगा के दिखाता हूँ। देखिए ये वाला मैं लगा के दिखाता हूँ चालू होता है कि नहीं। मैं देखिए इसको फिट करके दिखाता हूँ। तो देखिए मैं इसको लगा के दिखाता हूँ। कोड इसमें जाएगा, खोस दिया है। ये सप्लाई का है, मेन सप्लाई इसमें मैं जोड़ दिया हूँ। अब मैं इसको दिखाता हूँ चालू होता है या नहीं। देख लीजिए ये देखिए मैं चालू कर रहा हूँ। देखिए सोल्यूशन सही हो गया। देखिए सोल्यूशन ये सही हो गया। अब लाइट आ रहा है, ये बंद करके चालू भी करेंगे तो सही हो जाएगा। ये देखिए वो प्रॉब्लम नहीं होगा क्योंकि मैंने पावर सप्लाई ये किट चेंज कर दिया हूँ।